In this video, we are going to quickly discuss all the concepts that you need to know about in P3 binomial expansion. You can also find quick revision videos on all the other A-level math topics in the description below, along with complete syllabus recordings, as well as a lot of solved topical and yearly past papers. So let's begin with this. So what do you need to know about in P3 binomial expansion? So you could have an expression like this, 1 plus x whole raised to power n. Isko aapne kaise expand karna? This is the formula that you have for that. 1 plus nx plus n into n minus 1 over 2 factorial into x square and so on. You would only need to expand up to these four terms in almost all cases. Isse aage aapko nahi jana padega. Ab iske kuch conditions hai, formula aap kab use karte ho? Remember, aapne paper 1 mein bhi ek binomial kiya hua hai. P3 binomial is different in the sense ki yahan pe jo power hai, wo positive integer ke alawa kuch aur bhi ho sakti hai. So n ki condition kya hai yahan pe? Jo power hai, uski condition kya hai? It has to be rational. Rational mein isme do cases aa rahe honge. Ek to ye ho sakta hai koi fraction ho wo. It could be a positive fraction or a negative fraction. Dusri possibility ye ho sakti hai that it can be a negative integer. Paper 1 mein positive integer hota tha. Yahan pe negative integer bhi ho sakta hai aur koi fraction bhi ho sakti hai. Theek hai, that's the condition that we have for using this binomial. Aur ye aage dekhen, it keeps going on. So ye ek approximation hoti hai. Iske aage ye chalta, ye expansion chalti rehti hai infinity tak. ये कभी खत्म नहीं होती है, तो आपको हमेशा सिर्फ फर्स्ट फ्यू टर्म्स ही एक्सपैंड करनी होगी इसके अंदर. नाउ अनदर कंडीशन दैट इट हैज इज कि जो x आ रहा है यहां पे, दिस x हैज टू बी मॉडुलस ऑफ x हैज टू बी लेस देन 1. ओके, तो x की जगह x की जो भी वैल्यू यहां पे इनपुट कर सकते हैं वो क्या होनी चाहिए? वो उसका मॉडुलस 1 से कम होना चाहिए. इन अदर वर्ड्स, x शुड बी बिटवीन -1 एंड 1. ये कंडीशन आपको पता होनी चाहिए. ये अक्सर वो पूछता है कुछ क्वेश्चंस के अंदर. अब इसमें फॉर्मूला के अंदर आपके पास एक फैक्टोरियल आ रहा होता है, 2 फैक्टोरियल, 3 फैक्टोरियल. फैक्टोरियल फैक्टोरियल एक फंक्शन है. व्हाट डज दैट मीन? 6 फैक्टोरियल फॉर इंस्टेंस अगर लिखा तो उसका मतलब होता है 6 से स्टार्ट करके आपने सारे नंबर्स मल्टीप्लाई करने हैं उससे छोटे 1 तक. सो 6 * 5 * 4 * 3 * 2 * 1 एंड सो ऑन. यहां पे आपको जब एक्सपेंशन करनी होगी, you would only need 2 factorial and 3 factorial. 2 factorial is going to be 2 into 1, which is 2. 3 factorial is going to be 3 into 2 into 1, which is 6. Now, just keep in mind, 3 factorial is 6, right? So, isko 3 ne likha rehne dena. Yahan pe aap 6 likh doge. Theek hai? Achha, now, let's look at a few examples. Agar aapke paas is tarah ki expansion hai, 1 plus 2x whole raised to power minus 3, for instance. Ab yahan pe dekhen, formula mein likha hua tha, 1 plus x aapke paas is expansion mein kya aa gaya? 2x आ गया, तो x की जगह पे बस आपने फॉर्मूला में क्या करना है, 2x डाल देना है. Wherever you have x in the formula on the right side, you're going to input 2x there instead of that. और फिर आप इसको आगे सिंपलीफाई कर लोगे. You can put this whole thing in your calculator. हर टर्म को आप पूरी पूरी कैलकुलेटर में डाल सकते हैं. जब जहां पे x आ रहा है, x की जगह पे 1 डाल दें और बाकी पूरा एक्सप्रेशन कैलकुलेटर में डाल दें, तो आपको क्या होएगा, आपको ये कोएफिशिएंट्स मिल जाएंगे. ठीक है, तो आप यहां पे नीचे लिख सकते हैं. अच्छा, लेट्स टेक अनदर एग्जांपल. यू कुड हैव समथिंग लाइक दिस, क्यूब रूट, फोर्थ रूट, इस तरह की फॉर्म में भी लिखा होता है कभी कभी. आपने उसको क्या करना है, सबसे पहले उसको पावर फॉर्म में लिख लेना. फॉर एग्जांपल, क्यूब रूट है, यू कैन राइट दैट एज 1/3. एंड देन यू जस्ट अप्लाई द सेम प्रोसेस. आपके पास ये नंबर, सेकंड नंबर अगर नेगेटिव है तो कीप इन माइंड ये पूरा का पूरा x की जगह पे आएगा. तो अब देखें, फार्मूला के अंदर x आ रहा था, यहां पे -6x आ गया. तो जहां पे भी x था फार्मूला के अंदर, व्हाट यू आर गोना डू इज यू आर जस्ट गोइंग टू रिप्लेस दैट विद -6x. और आप इसको एक्सपैंड कर दोगे और उसने आपको बताया होगा कहां तक एक्सपैंड करना है. फॉर एग्जांपल, इन दिस केस इट सेज यू हैव टू एक्सपैंड अप टू एंड इंक्लूडिंग द टर्म इन x क्यूब. तो उससे आगे आपको जाने की जरूरत नहीं है. फिर आप इसको सिंपलीफाई कर दोगे. ठीक है, अच्छा. नाउ सिमिलरली यू कैन हैव समथिंग लाइक दिस, 1 3x होल रेज्ड फॉर -1/3. इसको आप एक्सपैंड कर सकते हैं. इसका सेकंड पार्ट इज इंपॉर्टेंट. कभी कभी आपसे वो कंडीशन पूछेगा, स्टेट द वैल्यूज ऑफ x फॉर विच द सेट ऑफ वैल्यूज ऑफ x फॉर विच द एक्सपेंशन इज वैलिड. नाउ रिमेंबर, जो फॉर्मूला लिखा होता है मैंने आपको ऊपर बताया, उसमें ये कंडीशन होती है, मॉडुलस ऑफ x हैज टू बी लेस देन 1. और इसको एक और फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, हम कह सकते हैं x शुड बी बिटवीन -1 एंड 1. अब जब भी इस तरह की कोई कंडीशन आपसे पूछेगा कि x की वैल्यूज क्या हो सकती हैं फॉर द एक्सपेंशन टू बी वैलिड, तो आपने देखना है जो फॉर्मूला होता है उसमें आपकी एक्सपेंशन क्या लिखी होती है, फॉर्मूला में एक्सप्रेशन क्या लिखी होती है, 1 plus x whole raised to power n. सो व्हेन यू हैव 1 plus x whole raised to power n, उसमें x की कंडीशन क्या है, x हैज टू बी बिटवीन -1 एंड +1. बट इफ यू हैव अनदर एक्सपेंशन, तो यहां पे 1 plus x नहीं था, यहां पे हमारे पास अंदर आ रहा था 1 plus 3x. ओके, 1 plus 3x जब आएगा तो
उसमें x की जगह पे आपके पास क्या आ गया, x की जगह पे आपके पास आ गया 3x। तो जब 3x आ गया तो आप कहोगे 3x की ये कंडीशन है दैट 3x हैज टू बी बिटवीन -1 एंड 1। तो x की जगह पे आपने क्या किया, 3x डाल दिया, एंड नाउ यू जस्ट से कि अच्छा इसके कॉरेस्पॉन्डिंग x की वैल्यूज क्या होनी चाहिए, x हैज टू बी बिटवीन -1/3 एंड +1/3 इन दिस केस। ओके, नाउ लेट्स मूव ऑन। नाउ समटाइम्स व्हाट हैपेंस इज द फर्स्ट टर्म इज नॉट 1, एंड दैट वाज एक्चुअली अनदर कंडीशन दैट यू हैड इन दिस फॉर्मूला। इस फॉर्मूला को यूज करने के लिए फर्स्ट टर्म का 1 होना जरूरी होता है। अगर फर्स्ट टर्म 1 नहीं है तो फिर आप उसको 1 बनाते हो किसी तरह से। दो टर्म्स हो सकती हैं सिर्फ अंदर, और अगर फर्स्ट टर्म 1 नहीं है आप उसको 1 बनाओगे। अब यहाँ पे देखें इस एक्सपेंशन में क्या हो गया, आपके पास आ गया 2 + 3x^(-2). Now the problem is the first term is not 1. So how do you expand this? In such cases, what you do is you use this index, this index rule, indices rule. If you have a into b^(-2), what you can do is you can split this into two parts and say this is a^(-2) and b^(-2). So in such cases, we do this. So if you look here, here you have 2 + 3x^(-2). What you do is you say, let's take 2 common from इनसाइड द ब्रैकेट। अंदर आप यहाँ पे 2 कॉमन लोगे, जब 2 कॉमन लोगे तो क्या होगा, आपके पास ये एक्सप्रेशन बन जाएगी 1 + 3x/2 इनसाइड द ब्रैकेट, और 2 आपने बाहर कॉमन ले लिया। ठीक है, सो वट एवर इज द कॉन्स्टेंट, आपने क्या करना है उस कॉन्स्टेंट को कॉमन ले लेना है। अगर वो 1 नहीं है तो माइनस आ रहा है तो माइनस भी साथ कॉमन लेना पड़ेगा, इट हैज टू बी +1, ये +1 होना जरूरी है। ठीक है, तो आप क्या करोगे, आपने इस तरह से कॉमन ले लिया। अब देखें ये जो 2 है आपके पास जो कॉमन लिया है, इसके ऊपर भी -2 आ रही है, राइट? सो व्हेन यू राइट दैट आउटसाइड द ब्रैकेट नाउ यू वुड से दिस इज 2^-2 एंड देन 1 + 3x/2 होल रेज्ड टू पावर -2, एंड यू कैन राइट दीज टू थिंग्स सेपरेटली। नाउ 2^-2 कैन बी रिटन लाइक दिस, 1/2 स्क्वायर्ड, और फिर अंदर आपके पास क्या आ गया, 1 + 3x/2 होल रेज्ड टू पावर -2, एंड दैट इज समथिंग दैट यू कैन एक्सपैंड यूजिंग दैट फॉर्मूला। तो आपका 1/4 बाहर रहेगा, और ये अंदर वाला पार्ट आप क्या करेंगे, एक्सपैंड कर देंगे यूजिंग द फॉर्मूला, and it would just expand to something like this. You'll simplify और end पर जाके क्या करेंगे, ये जो 1/4 आपके पास बाहर लिखा हुआ था इसको अंदर आप multiply कर देंगे। ठीक है, अब इसके अंदर, इसी के अंदर कभी कभी इस तरह भी होता है कि उसने जो expansion लिखी होती है ना वो आपके पास इस तरह से कुछ आ रही होती है, for example 4x + 2^(-3). If you have something like this, आप एक constant second term आ रहा है और पहले आपके पास x टर्म आ रही है, तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इसको रीअरेंज करना पड़ेगा। You'll first write it as 2 + 4x^(-3). Once you're done with that, then you'll take 2 common outside and then go further with this expansion. ठीक है, तो पहले rearrange करना पड़ सकता है, constant पहले लिखना पड़ सकता है, उसके बाद फिर आप constant को common ले लेंगे ताकि आपकी first term जो है 1 बन जाए। In this case, it would turn out to be 2^-3 and 1 + 2x^(-3), and then you can expand this thing further. Sometimes this question comes, the binomial question comes along with partial fractions. And in fact, a lot of times it happens like that. In the first part, mein kya hoga? Wo aapse partial fractions find karne ke liye kahega kisi cheez ke. Aur phir second part mein wo kya kahega? Ki aapne, aapke paas jo hai, partial fractions aapne find kiye hain, unko ascending powers of x mein likhein. So for example, let's say aapne first part mein is fraction ko, इस फ्रैक्शन के पार्शियल फ्रैक्शन फाइंड कर लिए एंड दे टर्न आउट टू बी समथिंग लाइक दिस। ओके, नाउ यू हैव टू एक्सपैंड दिस इन असेंडिंग पावर्स ऑफ एक्स। उसके लिए इट्स इंपॉर्टेंट दैट यू फर्स्ट ब्रिंग दिस डिनोमिनेटर टू द न्यूमिनेटर। सबसे पहले आपने काम क्या करना है, डिनोमिनेटर्स को आपने न्यूमिनेटर में ले आना है। ठीक है, नीचे एक्सपैंड नहीं करना, इसको ऊपर न्यूमिनेटर में लेकर आना है। सो फॉर एग्जाम्पल, इफ यू डू डू इट इन दिस केस, 2 - x विल कम टू द न्यूमिनेटर, इट विल बिकम 2 - x^(-1). Similarly, 1 + x^2 is going to come to the numerator. It will become 1 + x^(-1). अब आपने क्या करना है, दोनों टर्म्स को अलग अलग देना है, लिखना है, देखना है। यहाँ पे आपके पास एक टर्म ये आ रही है और दूसरी टर्म आपके पास ये आ रही है। Sometimes you might have 3 terms as well, and that's okay. आपने एक एक टर्म को अलग अलग देखना है और आपने पूरा एक्सप्रेशन ये उठा लेना है। ठीक है, इस पूरा एक्सप्रेशन को उठा लेना है, इंक्लूडिंग इफ देयर इज अ नेगेटिव साइन हियर, तो माइनस साइन भी आप उसी के साथ लिखेंगे, और आप नीचे इनको अलग अलग एक्सपैंड करना शुरू कर देंगे। ठीक है, सो नंबर 1 इज 4 × 2 - x^(-1). सो यू फर्स्ट एक्सपैंड दिस। हाउ डू यू डू दैट, अगेन 4 बाहर वैसे लिखा हुआ है लेकिन अंदर यहाँ पे 2 आ गया, 2 नहीं हो सकता, 1 होना चाहिए। तो आप क्या करोगे, उसके लिए 2 को बाहर कॉमन लोगे, उसके ऊपर ये पावर आ रही होगी -1, 2 बाहर कॉमन ले लिया, अंदर आपके पास क्या बचा, 1 - x/2 होल रेज टू पावर -1, एंड देन यू कैन एक्सपैंड दिस, सिंप्लीफाई दिस, विल गेट समथिंग एट द एंड लाइक दिस। ऑलराइट, सिमिलरली you look at the next term now. This is the next term. Ye aapki second
टर्म है, इसको आप अलग से इवेल्युएट कर लें, इसको सिंप्लीफाई कर लें, मैंने पूरा का पूरा उठा लिया वहां से, 4x + 1 × 1 + x² ⁄-1। अगर बाहर यहाँ पे माइनस कहीं लगा होता वो भी आपने साथ यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है। इस पूरे को सिंप्लीफाई करेंगे उसी तरह जिस हमने पहले किया, और आपके पास एक और एक्सप्रेशन यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। वंस यू डन विद दीज टू एक्सपेंशन, ऑल यू हैव टू डू नाउ इज, क्योंकि आपने माइनस साइन भी ऑलरेडी यहाँ पे कंसिडर कर लिया होगा अगर कोई होता तो, आपने क्या करना है इनको असेंडिंग पावर्स में लिख लेना है। फॉर एग्जाम्पल सेकंड एक्सपेंशन मेरे पास असेंडिंग पावर्स ऑफ एक्स में नहीं आ रही थी, तो मैंने क्या किया, वन पहले लिखा, फिर एक्स टर्म, फिर एक्स स्क्वायर टर्म, फिर एक्स क्यूब टर्म, एंड देन इट्स गोइंग टू बिकम सिंपलर टू ऐड दीज टू एक्सप्रेशन। जिससे आप इनको वर्टिकली इस तरह से लिख लेंगे, फर्स्ट एक्सपेंशन अलग से लिखेंगे, सेकंड एक्सपेंशन अलग से लिखेंगे, अब इनको वर्टिकली लिखेंगे, और इसका फायदा क्या होगा, ये अलाइन हो जाएंगे, कॉन्स्टेंट टर्म कॉन्स्टेंट के नीचे आ रही होगी, एक्स टर्म एक्स के नीचे आ रही होगी, तो उनको ऐड करना आसान हो जाएगा, इनको ऐड कर लेंगे और आपके पास वो फाइनल एक्सपेंशन आ जाएगी जो आपको चाहिए थी, ठीक है। दिस इज व्हाट यू हैव टू डू समटाइम्स आफ्टर डूइंग पार्शियल फ्रैक्शंस इन द फर्स्ट पार्ट। अच्छा, इसमें कभी कभी क्वेश्चन स्टेटमेंट थोड़ी सी कंफ्यूजिंग होती है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे उसने लिखा हुआ था, शो दैट व्हेन एक्स इज सफिशिएंटली स्मॉल फॉर एक्स रेज टू पावर 4 एंड हाईली एंड हायर पावर्स टू बी नेग्लेक्टेड, इसका मतलब सिर्फ ये है कि एक्स अगर बहुत छोटा है, फॉर एग्जाम्पल इफ एक्स इज 0.05, इट्स एक्सट्रीमली स्मॉल, तो इसकी जो हायर पावर्स होंगी वो देखें क्या होती है, जब एक्स एक्स जो है बहुत छोटा होता है ना, जो कोई भी नंबर बहुत छोटा होता है उसके जो पावर्स लेते हैं ना वो नंबर और छोटा होता रहता है। सो 0.05 की स्क्वायर जो है और छोटा हो जाएगा, पावर 4 और छोटी हो जाएगी, तो जब बेसिकली उसका मतलब ये है कि जब पावर 4 लेंगे या उससे बड़ी पावर्स लेंगे तो वो इतनी छोटी हो जाएंगी कि आप उनको कह सकते हैं कि वो नेग्लिजिबल है, यू कैन जस्ट इग्नोर देम। तो इसलिए उसने एक कंडीशन दी होती है बाइनोमियल फॉर्मूला के अंदर कि एक्स जो है, ये कंडीशन दी होती है कि मॉडुलस ऑफ एक्स लेस देन 1, बिकॉज जब भी मॉडुलस ऑफ एक्स लेस देन 1 होता है तो बड़ी पावर्स जो होती है ना वो छोटी होती रहती है, उनकी उनके न्यूमेरिकल वैल्यू बहुत छोटी होती रहती है जब ये कंडीशन मीट होती है। तो इसलिए उस उन केसेस के अंदर हम क्या कर सकते हैं, हम बड़ी पावर्स को निग्लेक्ट कर सकते हैं। तो आपने उसे परेशान नहीं होना, आपने सिर्फ वो करना है जो उसने कहा हुआ है, उसने कहा है इसको एक्सपैंड करना है और आपके पास ये आना चाहिए एट द एंड। तो ये देखें यहाँ पे एक्स क्यूब तक आ रहा है, तो उससे आपको बेसिकली हिंट मिल जाती है कि बस आपने एक्स क्यूब तक एक्सपैंड करना है, ठीक है। सो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट द स्टेटमेंट, आई विल एक्सप्लेन व्हाट दैट मींस, यू जस्ट एक्सपैंड इट, और आप देखेंगे एक्स क्यूब तक जब एक्सपैंड करेंगे उसको तो आपके पास वही एक्सप्रेशन आ जाएगी जो आपको यहाँ पे चाहिए थी। ओके, आई होप दैट वॉज हेल्पफुल। इफ यू लाइक दिस वीडियो मेक श्योर दैट यू प्रेस द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब फॉर मोर हेल्पफुल कंटेंट एंड ऑल्सो शेयर विद एटलीस्ट वन ऑफ योर फ्रेंड्स सो दैट मोर पीपल कैन बेनिफिट फ्रॉम दिस एज वेल। एंड जस्ट अ रिमाइंडर दैट यू कैन फाइंड अ लॉट ऑफ अदर हेल्पफुल कंटेंट इन द डिस्क्रिप्शन बिलो एज वेल। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग, आई विल सी यू इन अनदर वीडियो। अल्लाह हाफिज़।